ऑल इन वन सिस्टम है। इसका मॉडल है C360। ये बहुत ही पुराना मॉडल है एक्चुअली। इसे हमें अपग्रेड करना है। जैसे मुझे 4 GB रैम और लगाना है और एक SSD लगाना है 512 GB का। तो आइए हम अपने वीडियो में देखते हैं स्टेप बाय स्टेप इसे ओपन कैसे करना है और इसमें SSD और रैम अपग्रेड कैसे करना है। दोस्तों वीडियो में बने रहना और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना। यहाँ पे एक 4 GB का रैम लगा है। ये हमारा स्लॉट एक खाली है। यहाँ पे हम एक और 4 GB का रैम अपग्रेड करेंगे। यहाँ पे हार्ड डिस्क लगा हुआ है। इस हार्ड डिस्क को निकाल के हम SSD लगाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ हमने रैम लगा दिया। अब हार्ड डिस्क की बारी है। तो हार्ड डिस्क निकालने के लिए यहाँ पे ये लॉक दिया हुआ है। ये लॉक को हल्का सा पुश करेंगे और ऊपर खींचेंगे, ये बाहर आ जाएगा। इसको यहाँ से लॉक निकाल देंगे।